दोस्तों, ये डिलीवरी बॉय इस मूर्ति के पास आकर रुक जाता है तो यह मूर्ति बना आदमी चुपके से पिज्जे को निकालकर अपनी संदूक में रख देता है और खाली बॉक्स को उसके बैग में रख देता है। तभी यह आदमी अपना ऑर्डर किया हुआ पिज्जा लेने आता है। तो ये डिलीवरी बॉय इस आदमी से पूछता है, भाई साहब यह मूर्ति हरकत करती है क्या? तो ये आदमी कहता है, नहीं यह मूर्ति तो 25 साल से यहीं पर खड़ा है। तो ये डिलीवरी बॉय कहता है कि इतनी दूर पिज्जा देने आया हूँ, टिप मिल जाता तो अच्छा होता। तो ये आदमी उसे पैसे और दे देता है। फिर जब यह बॉक्स को देखता है तो वह बॉक्स पहले से ही खुला हुआ होता है। तो इसे शक होता है। जब वह पूरे बॉक्स को खोलता है तो उसमें पिज्जा होता ही नहीं। तो ये आदमी इससे पैसे लेकर इस मूर्ति बने आदमी के पास आ जाता है और यह दोनों इधर कोने में आकर पिज्जा को खाने लगता है। जब डिलीवरी बॉय पीछे मुड़कर देखता है तो वह मूर्ति वहाँ पर होता ही नहीं। इधर यह दोनों बड़ी चाव से पिज्जा खा रहा था, लेकिन इन दोनों को पिज्जा खाते डिलीवरी बॉय देख लेता है। अब इस डिलीवरी बॉय ने उन दोनों के साथ ऐसा कांड किया जिसे देखकर आप हैरान ही रह जाओगे, लेकिन उसे देखने से पहले वह एक पिता ही है जो आपकी खुशी के लिए वह अपनी खुशी कुर्बान कर देता है। तो आज उस पिता के लिए देखते हैं कौन कौन इस वीडियो को एक लाइक और सब्सक्राइब करता है। साथ अपने पिता के लिए यह वाली इमोजी भी जरूर सेंड करें। लास्ट में यह डिलीवरी बॉय उन्हें पकड़